हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राजू और आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो आज का इस वीडियो में दिखाएंगे, बहुत सारे लोग आजकल कॉर्नर बर्ड्स कॉर्नर पाल रहे हैं घर में। तो वो बर्ड्स क्या करते हैं, पहला क्लच अंडे बच्चे करने के बाद सेकंड क्लच में जब वो अंडे ले करते हैं बहुत देर लगा देते हैं, 1 महीने 2 महीने 2.5 महीने लगा देते हैं। तो वो किस लिए करते हैं, क्या प्रॉब्लम हो रहा है वो बर्ड्स को, वही सब इस वीडियो में दिखाएंगे। तो वीडियो फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये वीडियो को स्टार्टिंग से एंडिंग तक देखते रहना। और फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पे नए हो तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना। तो चलिए फ्रेंड्स दिखाता हूँ आप लोगों को। तो ये है मेरा कॉर्नर बर्ड का सेटअप, और ये बर्ड्स का भी अडल्ट हो चुके हैं। इसका उम्र है लगभग 15 महीने 16 महीने हो गया है। तो ये बर्ड्स को मैंने बॉक्स दिया हो 2 महीने है 3 महीने अगाड़ी। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, बॉक्स का अंदर जा रहा है मगर अंडे ले नहीं कर रहा है। और बॉक्स का अंदर मैंने सही तरीके से उन लोगों को जो नेस्टिंग मटेरियल बहुत ज़्यादा पसंद करता है वही सब नेस्टिंग मटेरियल दिया हूँ। और नीचे में और एक जुड़ी है, वो भी ऐसा कर रहा है। एडल्ट बर्ड्स है, अंडे ले करने में बहुत देर लगा दे रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, इन लोगों का बॉक्स को मैं खुल के देखता हूँ। और बहुत दिन अगर ही मैंने नेस्टिंग मटेरियल दिए थे, वो नेस्टिंग मटेरियल कैसा है, उन लोगों को अंडे ले करने के लिए क्यों ऐसा लेट हो रहा है, वही सब आज देखेंगे। तो ये नेस्टिंग मटेरियल मैंने बहुत दिन अगर ही दिया था, शायद उन लोगों को पसंद नहीं हो रहा है, तो आज मैं फिर से नेस्टिंग मटेरियल दे देंगे। और वैसा दोबारा वो नेस्टिंग में पुराना वाला नेस्टिंग मटेरियल बाहर करके नया वाला नेस्टिंग मटेरियल देने से ये लोग ब्रीडिंग मूड में आ जाते हैं और पसंद भी करते हैं शायद, और जल्दी जल्दी अंडे ले कर देता है। तो वही मैं आज इन लोगों का साथ वही मैं करूँगा। और बॉक्स का अंदर पुराना वाला नेस्टिंग मटेरियल को बाहर करके नया वाला नेस्टिंग मटेरियल डाल देंगे। तो चलिए नेस्टिंग मटेरियल को बाहर कर लेते हैं। और फ्रेंड्स ये है वो नेस्टिंग मटेरियल जो मैंने हमेशा कॉर्नर लोगों को देता हूँ बॉक्स का अंदर। तो चलिए बॉक्स का अंदर देते हैं उन लोगों को। मैंने देखा है मेरा फ्रेंड का पास यही प्रॉब्लम हुआ था। पहला बार अंडे करने के बाद दूसरा टाइम 1 मंथ 2 मंथ 2.5 मंथ लगा देते हैं अंडे ले करने के लिए। तो उन्होंने क्या किया, पुराना वाला नेस्टिंग मटेरियल को बाहर करके नया वाला मेरा जैसा नेस्टिंग मटेरियल दे दिया है। और ऐसा देने से बर्ड्स तुरंत ब्रीडिंग मूड में आ गए और बाद में अंडे ले कर दिया है। वैसा ही मैं आज दे रहा हूँ उन लोगों को, पुराना वाला नेस्टिंग मटेरियल बाहर करके नया वाला नेस्टिंग मटेरियल दे रहा हूँ। तो देखते हैं क्या रिजल्ट निकल आते हैं। तो शायद बहुत सारे लोगों का घर में यही प्रॉब्लम हो रहा है। तो आप लोग भी वैसा पुराना वाला नेस्टिंग मटेरियल बाहर करके नया वाला नेस्टिंग मटेरियल दे सकते हो। बिना बॉक्स को खुल के नेस्टिंग मटेरियल को आपको बॉक्स का गेट खुल के चेंज करना होगा, और बॉक्स को यूं ही ऐसे ही रख देना होगा। वैसा चेंज कर देने से वो लोग भी डरते नहीं है और बाद में कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं होगा। तो फ्रेंड्स चलिए बॉक्स का गेट को लॉक कर देते हैं। तो फ्रेंड्स अभी दोपहर का टाइम है और इन लोगों को फ्रूट्स देंगे। और फ्रूट्स में है गाजर है, चुकम्बर है, और गुआवा है, और अनार का दाने हैं, और ये है गन्ना। कुछ गन्ना मैंने इन लोगों को देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये लोग बहुत शौक से फ्रूट्स खा रहे हैं। और सुबह का टाइम मैंने सीड मिक्स दिए थे और सॉफ्ट फूड भी दिए थे। तो दोपहर का टाइम हर रोज मैं फ्रूट्स देता हूँ।
तो ऐसा मेंटेन मैं देता हूँ, हर रोज देता हूँ, तो उसका बावजूद भी वो लोग अंडे ले करने में देर कर रहा है। इसलिए मैंने सोचा आज नेस्टिंग मटेरियल को थोड़ी चेंज कर देना होगा। तो अंदर जो पुराना वाला नेस्टिंग मटेरियल शायद उन लोगों को पसंद नहीं हो रहे थे, तो इसलिए मैं वो नेस्टिंग मटेरियल बांध करके नया वाला नेस्टिंग मटेरियल आज मैं दिया हूँ। तो देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है, ये लोग क्या करते हैं। तो आशा रखते हैं फ्रेंड्स मेरा वीडियो देख के कुछ सीख भी पाया होगा, कुछ नॉलेज वगैरह मिला होगा आप लोगों को। तो ऐसा प्रॉब्लम आपका घर में होने से आप लोग भी नेस्टिंग मटेरियल मेरा तरह चेंज कर सकते हो। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्त का साथ बहुत शेयर करना। तो मिलते हैं नया वीडियो नया टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो।